नमस्कार आपण समस्त को अमृत किचन एंड लाइफस्टाइल को बहुत बहुत स्वागत। आज मुझे आपण समस्त चिकेन क्रंची रेसिपी नहीं आसी। चिकेन क्रंची आम समस्त को बहुत पसंद आसे। एटा को मु KFC स्टाइल रो बनईची, आपण को सियोर पसंद आसीबो। रेस्टोरेंट रे आमे जो क्रंची चिकेन खाऊ सेही टाइप रो ही लागे। आपण माने एटा को ट्राई करंतु घरे। देखंतु एटार बाहरु केते परफेक्ट पूरा क्रंची आउ भितरु पूरा परफेक्ट सीझी। आपण माने एटा को ट्राई करंतु आउ ए क्रंची चिकेन टाकू आउ केमिति लागेला कमेंट सेक्शन रे सियोर कमेंट करके जणैबे। चलंतु देखि नबा क्रंची चिकेन केमिति बनुची। क्रंची चिकेन बनेबा पई मु एठी 500 ग्राम चिकेन नै जाईची, भलो भाबरे धोई की नै जाईची एठी मु। तापरे एटा को आमे मैरिनेट करबा। मैरिनेट करबा पई मु एठी 1 चम्मच लूण देईची। आपण आपनक स्वाद अनुसार लूण को परिमाण कम बेसी करि परिबे। तापरे एठी मु 1 चम्मच हळदी गुंड नेइची, 1 चम्मच धनिया पाउडर, 2 चम्मच तंदूरी चिकेन मसला देइची। तंदूरी चिकेन मसला दबा द्वारा आरो टेस्ट द्विगुणित हो जाए और बहुत टेस्ट लगे। तापरे एबे एथिरे मु 1 चम्मच चिल्ली पाउडर देइची। आपणकर स्वाद मुताबक एठी लंकार परिमाण कम बेसी करि परिबे। मु एठी एबे 2 चम्मच दही देइची। दहीटा को सियोर ऐड करेंगे। आ द्वारा तार जो खट्टा टैंगी अंशटा आसी जाए चिकेन रे, आउ बहुत चिकेन क्रिस्पी बहुत टेस्ट लगे। आपण एटा को सियोर ट्राई करंतु। देखंतु केते घरे आमे पूरा कॉस्टली KFC रो क्रंची चिकेन आमे पूरा घरे बनै पारुचे। आ बनेबा को भी बहुत सहज। आपण एटा को मैरिनेट करिकि फ्रिज रे 2-3 घंटा रखी देबे। तापरे आपण एटा को क्रंची चिकेन प्रस्तुत करिवे। एठी देखंतु ताकू भल भाव में मिक्स करनेबा। तापरे आमे एथिरे हमर अदा रसुण रो पेस्ट दबा। अदा रसुण पेस्ट मु एठी 2 चम्मच देइची। ताकू भल भाव में पुणी मिक्स करनेबा। चिकेन क्रंची हो किंबा तंदूरी चिकेन हो सबुथिरे मैरिनेशनटा बहुत इंपोर्टेंट। आपण एटा को भल भाव में मिक्स करेंगे जेमती ता भीतर को मसला जीवो। आपण चाहिले किछि कट भी लगे पारिबे। एटा को एबे आमे 2-3 घंटा रेस्ट कर दबा फ्रिज रे। देखंतु आमे तापर कटिंग दबा पई 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर नेची, 2 चम्मच मैदा नेची, आउ एठी हाफ कप कॉर्नफ्लेक्स नेची। कॉर्नफ्लेक्सटा सियोर देबे। कॉर्नफ्लेक्स दबा द्वारा ही तार क्रंचीनेसटा आसी जाए। देखंतु एठी हाथ रे एमिति कॉर्नफ्लेक्सटा को एमती हाथ रे ही चूरीबे, जमा ग्राइंडिंग करिबेनी। ताकू दरदर चूरा एमती हाथ रे कर देबे। एमती चूरी हो जाए हाथ रे करले। तापरे आमे एथिरे कॉर्नफ्लेक्स रे मैदा आउ कॉर्नफ्लोर ऐड करबा। ताकू भल भाव टिके मिक्स करनबा। आ तापरे एथिरे आमे हाफ चम्मच लूण दबा। अल्प टिके लूण देबे। एठी चिल्ली फ्लेक्स देबे हाफ चम्मच। एटा ऑप्शनल अछि, किंतु आपण चाहिले एथिरे रेड चिल्ली पाउडर भी टिके ऐड करि परिबे। आ एठी हाफ चम्मच एठी मु मिक्स्ड हर्ब नेछि। आपण मानक पाखरे जदि ओरेगानो भी अछि एटा को भी टिके ऐड करंतु। तार फ्लेवरटा बहुत बढ़ी जाए एथिरे देले। देखंतु एटा को सब मिक्स करनबा। आमर एथिरे चिकेन कोट करबा को कोटिंग प्रस्तुत हो गला। एटा को आमे साइड करके रखी दबा। तापरे आमे हमर नेक्स्ट प्रोसेस को जिबा। नेक्स्ट प्रोसेस रे मु एथि 2टी अंडा नेछि। अंडा को भल भाव में गोटे बाउल को एमती बाहर करनबा। ताको भल भाव में टिके लूण देकी फेंटी नबा। अल्प टिके लूण देबे, कारण आमर सबुथिरे लूण पड़ी। चिकेन मैरिनेट रे भी लूण पड़ी, आउ कोटिंग रे भी लूण पड़ी। तो एथिरे अल्प टिके लूण देबा, आउ गोलमरीच गुंड दबा। ये देखो मु क्रस्ट गोलमरीच दे देइछि। आउ एठी लूण टिके देइछि, अल्प टिके लूण। ताकू भल भाव में तापरे फेंटी नबा। तापरे आमे हमर नेक्स्ट प्रोसेस को जिबा। एठी देखंतु अंडा भल भाव में फेंटी हो गला। वर्तमान मु जो रखी थिली कोटिंग टाको मैदा कॉर्नफ्लोर आउ कॉर्नफ्लेक्स रो ताकू 2 भाग रे एमती रखी दबा 2टा प्लेट रे। आपण चाहिले गोटे प्लेट रे भी करि पारिबे, किंतु 2टा प्लेट रे देले एटा सुविधा हुए। एठी देखंतु मोर 2 घंटा मैरिनेशन पर एटा बाहर करिकि मु आनी छी फ्रिज रु। आ एठी देखंतु ताकू टिके भल भाव में मिक्स करि नबा। केते सुंदर मैरिनेशन हमर हेइछि। देखंतु पूरा कोटिंग आसी जाइछि। ताकू तापरे आमे एमती गोटे पीस नै जिबा चिकेन रु। तापरे एटा को आमे आगो कोटिंग करिबा मैदा आउ कॉर्नफ्लेक्स आउ कॉर्नफ्लोर रो भल भाव में कोटिंग करिवे। तापरे एक्सेसटा को एमती झाड़ी देबे हाथ रे। पूरा परफेक्ट जेमती लागी कि रहिबो कोटिंग हेकी। तापरे आमे एटा को अंडा रे एमती बुड़ेबा।
अंडारे भल भाव ताको कोट कर नबा। तापरे आउ थरे आमे जो आउ गोटे प्लेट रे जो रखी थिले मैदा कोटिंग ताकू पुणी आउ थरे गोटे कोट करिबा। भल भाव कोटिंग करिबा। ए कोटिंगटा ही बहुत इम्पोर्टेंट। देखंतु तापरे एटार आमे गोटे गोटे पीस करिक तापर सब गुड़ा एमती भाव तैयारी कर नबा। आ गोटे पीस पीस यही टाइप रो देखंतु प्रथमे मैदा कॉर्नफ्लोर रे कोटिंग करिवे तापरे अंडा रे कोटिंग करिबा। तापरे अंडा रे गोटे थर कोट करिकी तापरे पुणी थरे हमर कॉर्नफ्लोर रे कोटिंग करिबा। देखंतु एमिति करबा द्वारा तार क्रंचीनेसटा बहुत बढ़ी जाए। आपण एटा को सियोर ए टाइप रो थरे ट्राई करंतु। देखंतु प्रस्तुत हो गला। तापरे आमे एबे सब गुडा को छाणी नबा। देखंतु एटी सब गुडा मु प्रस्तुत करि नेबी ए टाइप रो। देखंतु एटी प्रस्तुत हो गला हमर। एबे वर्तमान आमे एटा को पूरा लो मीडियम फ्लेम रे ही छाणीबे। बेसी हाई फ्लेम करिवेनी। एटी देखंतु मु तेल नै जाईची। देखंतु तापरे एटा को आमे छाणी नबा। लो मीडियम फ्लेम रे ही छाणीबे नहले आपणकर ए कोटिंग गुडा पोडी जिवो आ भितरु चिकन पूरा हेई नथिबो। सेति पई हमको एटा को पूरा लो मीडियम फ्लेम रे ही छाणीबा को पड़िबो। देखंतु एटा को हेई गलानी गोटे पट। आमे एटा को एबे लेउटेई दबा। देखंतु केते क्रिस्पी जणा पडुची और खाइबा को भी बहुत टेस्ट लगे। आपण एटा को सियोर ट्राई करंतु इवनिंग स्नैक्स रे या स्टार्टर टाइप रो। आपण को एटा सियोर पसंद आसीबो। एटा पूरा केएफसी स्टाइल रो हेची। तार क्रंचीनेस भी बहुत बढ़िया लगे। आपण माने बोनलेस चिकन रे भी करि परिबे। सेटा आहुरी बहुत बढ़िया लागिबो। एटी देखंतु मोर एटा हेई गलानी। मु एटा को गोटे प्लेट को बाहर करि नेबे आ ताकू सर्व करबा हमें। देखंतु कितने क्रिस्पी हेची आ भितर भी परफेक्ट सिजितला। आपण ए टाइप रो थरे घरे बनांतु आ केमिति लागिला कमेंट सेक्शन रे सियोर कमेंट करके जणेबे। एटी देखंतु मु तापरे चिकन क्रंची को एठू पियाज और लेंबू और कंचा लंका सहित सर्व करिवे। एटा देखंतु आपण मानकु देखौची एटार भितरु केते क्रिस्पी हेची। गोटे पीस आपण को एमिति देखौची भितरु देखंतु। देखंतु तार केते क्रिस्पीनेस तार आ ता भितरु भी परफेक्ट पूरा सिजिची। आपण माने एटार कोटिंग देखिकी ही जानि पारथिबे केते क्रिस्पी बनिची एटा। आपण माने एटा को सियोर ट्राई करंतु आ केमिति लागिला कमेंट सेक्शन में सियोर कमेंट करके जणेबे। जदि पसंद आसला ताहले प्लीज लाइक कर देबे, शेयर कर देबे आ चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर देबे। रहूची मिसिबा आ गोटिए नुआ रेसिपी सहित। से पर्यंत बाय।